तो भाई आपको एक प्रो टिप दे रहा हूँ, अगर आप वॉशिंग मशीन खरीदते हैं वो भी ऑटोमेटिक विद वाईफाई, तो जो भी इंस्टॉलेशन के लिए पर्सन आता है उसको अपना वाईफाई जो है इसका कनेक्ट ना करने दें, क्योंकि वो इसका डेटा कलेक्ट करते हैं, उसके बाद इसी पे सॉफ्टवेयर अपडेट वगैरह देके इसकी परफॉर्मेंस को भी चेंज कर सकते हैं। इससे अच्छा है आप उसको मैनुअली यूज़ करें, वो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि कुछ मॉडल्स में वाईफाई नहीं भी आता और कुछ में सिर्फ वाईफाई के साथ ही आती हैं। तो मैनुअल के साथ साथ इसमें वाईफाई का ऑप्शन भी देखने को मिलते हैं, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे। तो सब्सक्राइब कर दो चैनल को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।